दिल की धड़कन यानी ये आवाज तो आपने कभी ना कभी जरूर सुनी है, लेकिन क्या हो इस आवाज के बीच कोई एक अलग सी आवाज आपको सुनाई दे। जी हाँ, कई लोगों के दिल की धड़कन में एक एक्स्ट्रा साउंड आता है जिसे कहते हैं हार्ट मर्मर। ये कोई फिल्मी नाम नहीं है बल्कि दिल से जुड़ी एक मेडिकल कंडीशन है। अब सवाल ये है कि ये मर्मर क्यों होता है, क्या ये कोई बीमारी है या फिर नॉर्मल बात है, और ये बच्चों में क्यों होता है, और क्या हर मर्मर खतरनाक होता है। इस वीडियो में खुद जान लेते हैं एक्सपर्ट से। आज हम ऐसे विषय के बारे में जानेंगे जो कि बहुत कॉमन है। बहुत कॉमनली मेरे पास पेरेंट्स आते हैं कि अपने बच्चे को वो फीवर की वजह से या खांसी की वजह से एक पीडियाट्रिशियन के पास ले गए थे। पीडियाट्रिशियन एग्जामिन करते हैं और स्टेथोस्कोप से उनको एक एबनॉर्मल साउंड यानी मरमर सुनाई देता है। तो पेरेंट्स जनरली बहुत डर जाते हैं। उनको लगता है क्या ये इंडिकेट करता है कि बच्चे के अंदर कोई सीरियस हार्ट प्रॉब्लम है, क्या इसके लिए सर्जरी चाहिए होगी, क्या हमारा बच्चा नॉर्मल भी रह पाएगा कि नहीं। तो आज हम इस विषय में थोड़ी जानकारी लेंगे जिससे कि आप डरें नहीं बल्कि आप समझें। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं, मरमर होता क्या है। मरमर एक एबनॉर्मल साउंड है, यानी जब हम बच्चे को नॉर्मली सुनते हैं हार्ट से कुछ साउंड आती है, पर जब इसके अलावा कोई साउंड आती है तो हम उसको मरमर कहते हैं। मरमर एक ध्वनि है, यानी कि एबनॉर्मल साउंड है, कोई बीमारी नहीं है। तो पहले मरमर से डरना नहीं है, बट मरमर का हमें कॉज ढूंढना होता है। मरमर को जनरली हम दो प्रकार से डिवाइड करते हैं। पहला होता है इनोसेंट या फिजियोलॉजिकल मरमर, यानी कि कुछ बच्चों में हार्ट की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है लेकिन उनमें ये साउंड आती है, उसको हम इनोसेंट मरमर कहते हैं। अगर मैं आपको बताऊं, ये चीज़ बहुत कॉमन होती है। 60% बच्चों में लाइफ टाइम में कभी ना कभी तो कोई मरमर सुनाई देता है, पर इसके लिए ना कोई डरने की ज़रूरत है क्योंकि इसके लिए कोई इलाज ही नहीं चाहिए। दूसरी तरफ होता है पैथोलॉजिकल मरमर, यानी कि जिन बच्चों में कोई हार्ट का बनावटी नुक्स होता है उनमें मरमर सुनाई देता है। हार्ट का बनावटी नुक्स मतलब कंजेनिटल हार्ट डिफेक्ट। इसको हम ये भी कहते हैं जन्मजात हृदय रोग, यानी कि बच्चा जब माँ के पेट में डेवलप हो रहा होता है तब बच्चे का हार्ट डेवलप ठीक से नहीं होता। अगर मैं आपको उदाहरण दूं तो जैसे हार्ट में छेद होना, हार्ट के वाल्व में ऑब्स्ट्रक्शन होना या लीकेज होना, या किसी हार्ट की नस में रुकावट होना, ये सब कंजेनिटल हार्ट डिफेक्ट होते हैं। कंजेनिटल हार्ट डिफेक्ट बहुत टाइप्स के होते हैं, बहुत तरह के होते हैं, और कुछ का इलाज बहुत सिंपल होता है, दवाइयों से होता है, कुछ को एंजियोग्राफी से ठीक किया जाता है, कुछ को सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन आज की डेट में ज़्यादातर बीमारियों का हमारे पास अच्छा इलाज है, और अगर टाइम पे होती हैं तो ये बच्चे नॉर्मल भी रहते हैं। जब भी कोई पीडियाट्रिशियन मरमर सुनते हैं तो उनको एक आइडिया हो जाता है कि वो फिजियोलॉजिकल मरमर है या पैथोलॉजिकल मरमर है। अगर पैथोलॉजिकल होता है तो आपको बताते हैं कि आपको जल्दी ही किसी विशेषज्ञ यानी पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट से मिलना होगा। जब आप हमारे पास आते हैं तो हम भी बच्चे की पूरी हिस्ट्री जानते हैं, एग्जामिन करते हैं, और फिर जनरली इन बच्चों में हमें एक इको करने की ज़रूरत पड़ती है। इको का मतलब क्या होता है? इको हार्ट का अल्ट्रासाउंड होता है जिससे हम हार्ट की बनावट देख पाते हैं। इको करने के बाद हमें क्लियर हो जाता है जनरली कि इस बच्चे में हार्ट की प्रॉब्लम है कि नहीं। ज़्यादातर जिन बच्चों के हार्ट में प्रॉब्लम होती है वो बच्चों में ऐसी कुछ लक्षण भी होते हैं, जैसे छोटे बच्चे दूध नहीं ठीक से पी पाते हैं, दूध पीते पीते उनको बहुत पसीना आता है, रुक रुक के दूध पीते हैं, बार बार निमोनिया की शिकायत होती है, वज़न नहीं बढ़ता है, कुछ बच्चे नीले हो जाते हैं, उनके होंठ और नाखून नीले हो जाते हैं। बड़े बच्चों में बात करें तो उन बच्चों को जब वो एक्सर्ट करते हैं तो सांस की दिक्कत होती है या धड़कन तेज हो जाती है। तो इस तरह हम इनको पहचान पाते हैं कि हाँ, इन बच्चों में शायद हार्ट डिजीज का ज़्यादा चांस है। तो अंततः मैं आपको यही बोलना चाहूँगा कि मरमर अगर सुनाई देता है बच्चे के अंदर तो आपको इससे डरना नहीं है, क्योंकि वो खुद बीमारी नहीं है। ज़्यादातर बच्चों में इसके लिए कोई इलाज की ज़रूरत नहीं पड़ती है और ये बच्चे नॉर्मल होते हैं। जिन बच्चों में हार्ट का नुक्स भी पता चलता है, आज की डेट में ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों की इलाज अच्छे से हो जाता है, या सर्जरी से या बिना सर्जरी के। तो जागरूक बनिए, डरिए नहीं। उम्मीद करते हैं डॉक्टर जय की तरफ से दी गई ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। कमेंट करके जरूर बताएं, और हेल्थ से जुड़ी इस तरह की और भी वीडियोस के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब करें thehealthsite.com।